ये गंगा नदी का पानी बाढ़ के बाद इन गाँवों में घुस चुका है और ये 2-3 महीने से पानी यहीं पे है। सोचिए पूरा गांव बह गया है, 300 लोगों का गांव बह गया, किसी को पता नहीं कहाँ गया, घर द्वार सब बह गया, खेत खलियान सब बह गया। ये गांव आपका जो दामोदरपुर ये भी डूब सकता है। हाँ, डूब सकता है। ये नाव अगर मान लीजिए गलती से पलट जाए, कोई आसपास नहीं है कि जो इनको बचा सके। मतलब देश को पता ही नहीं है कि हिंदुस्तान का हिस्सा बिहार का ऐसा है जो तरीके की त्रासदी से इंतजार किया जा रहा है उन तस्वीरों का, जब इनकी मवेशी बहने लग जाए, इस तरीके से वीडियो वायरल होने लग जाए, तब शायद प्रेम और बिहार के लिए ट्रेंड चलाया जाएगा या बात की जाएगी। अब शायद सरकार जाएगी बिहार का खुलने वाला नहीं है। चुनाव आ गया, आप नहीं खोलेंगे तब खोलेंगे। जब इतना हो गया कुछ नहीं हो रहा तो फिर अब क्या हो?